प्यारे बच्चों, आज हम सबके प्यारे से पशु पक्षी यानी बिल्ली और चिड़िया की कहानी है। तो आओ सुने कहानी, पढ़ें कहानी। एक चिड़िया थी। एक दिन वह तालाब में पानी पीने गई। वह पानी में गिर गई। तभी वहाँ एक बिल्ली आई। चिड़िया बोली, बहन, मुझे यहाँ से निकालो। निकाल तो दूंगी, लेकिन मैं तुम्हें खाऊंगी। पहले मुझे निकालो, फिर सुखाकर खा लेना। बिल्ली ने उसे पानी से निकाला और सूखने के लिए बाहर रख दिया। बिल्ली पंख सूखने का इंतजार करने लगी। चिड़िया ने कहा, तुम कब तक बैठी रहोगी? जाओ, तब तक तुम अपना मुंह धो आओ। बिल्ली मुंह धोने के लिए चली गई। तब तक चिड़िया के पंख सूख गए और वह उड़ गई। बिल्ली देखती ही रह गई। तो देखा बच्चों आपने, चिड़िया की ही तरह हम भी धैर्य व सूझबूझ के साथ हर समस्या का समाधान निकाल सकते हैं।